यहाँ पे भी बैठने की जगह है, यहाँ पे भी है, उस तरह में भी है। आज फाइनली यिंगकियोंग को थोड़ा घूम लिया। यिंगकियोंग में गए मरने वाला था। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल एंड सबको गुड मॉर्निंग। सो ये होगा आज मेरा यिंगकियोंग का फर्स्ट ब्लॉग। अभी मैं जा रहा हूँ मॉर्निंग वॉक करने। मैं निकल चुका हूँ रूम से। सो व्हाट्स अप एवरीवन, मैं निकला हूँ मॉर्निंग वॉक पे। यहाँ से एक व्यू दिखाओ आप सबको। यहाँ में छोटा छोटा बस्ती है यहाँ पे, और वो देखो गाइस, देख रहे हो फोगी, इतना सुंदर है यार, क्या ही बोलो। बहुत सुंदर है गाइस। यहाँ से कैमरा में एग्जैक्टली नहीं दिखा रहा है, जैसे मैं अपना आँख से देख रहा हूँ, लेकिन जितना ही बोलो। ओके गाइस, अभी मैं जा रहा हूँ वापस घर। सो फाइनली गाइस, हम लोग जीसी ऑफिस पहुँच गया है। सो गाइस, वो है मेडिकल यिंगकियोंग का यहाँ का। और देखो ये बड़ा नीचे वाला ना, एयरपोर्ट वो साइड में। सो गाइस, आज का लोग इतना भी खास नहीं है। चुप रहे है ब्रो, मेरा हैंडसम ब्रो चुप रहेगा। गाइस देखो, अभी तो नहीं चुप है मेरा ब्रो है। यो करो ना एक बार ब्रो, यो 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 यो। मेरा ब्रो यो है, बहुत अच्छे से करता है ना। कोई सिंगल है तो मेरा ब्रो के लिए नहीं। ये नीचे नामने के लिए अभी थोड़ा हवा दे रहा है गाइस। हवा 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 गाना गाओ। हवा हवा। यिंगकियोंग में गाइस मरने वाला था। यहाँ में कोरोना वायरस से भी ज्यादा खतरनाक वायरस है यार, हर जगह गली गली में। मजाक कर रहे हैं गाइस, यिंगकियोंग वासी हो, मजाक कर रहे हैं। अनसब्सक्राइब करने से नहीं होगा ना, ये मेरा यिंगकियोंग बाहर चलो। शॉर्टकट देखो गाइस, हम दोनों कहाँ तक गया था। देखो हम दोनों वहां से गाइस। ये पागल को देखो तो, स्वेटर पहन के। ये मेरा हमको ये डाउन मत करो गाइस। ये मेरा ब्रो है, ये मेरा वो है भैया है, ये मेरा दीदी है, बहन है, भाई है, सब कुछ है। ब्रो है ना, यो करो ना एक बार ब्रो, यो। एकदम बढ़िया है यो। क्यों कर बहुत घूम लिया। वेलकम बोल के यहाँ मेरे गया था। यहाँ पे भी बैठने की जगह है, यहाँ पे भी है, उस तरह में भी है। क्या कहेगा ब्रो, क्या कहेगा? नथिंग। इसका दीदी हम दोनों, इसका दीदी से जानता है। चलो, हमको कुछ भी ऐसा पता नहीं है। तो गाइस, एक बढ़िया सा सुंदर सा लोकेशन मिला है। हम यहाँ में और एक बार आ चुका है, अभी दोबारा आ रहा है आप लोग को सबको दिखाने के लिए। यिंगकियोंग ये क्या पार्क था? फॉरेस्ट पार्क। ये गाइस, भी खेलने का जगह है, एक जगह है, दो जगह, और यहाँ पे 3 या आसपास नहीं। यहाँ में सिर्फ बैठने का जगह है यहाँ पे। इसके बाद 4 जगह है खेलने का, 1 2 3 4 है। बहुत बैठ लिया गाइस, अभी सीधा यहाँ से घर जाएगा। पार्क भी शायद क्लोज होगा ना, 6 बजे से होगा। हो जाएगा ना। देखो ये है गाइस लोकेशन, यहाँ पे। अभी यहाँ से जाएगा, बहुत दूर है मेरा घर। अभी सीधा जाएगा, हम भी घर यहाँ से सीधा जाएगा। यहाँ से कल परसों जाएगा होगा। ये
Yingkyong Town. Ya, sabi mo, bye-bye! Vlogger. Cameraman. होगा तब से बारिश गिरा आज फाइनली यिंगकियोंग को थोड़ा घूम लिया सीधा आप लोग को घर में मिलते हैं गाइस तो गाइस फाइनली हम घर पहुंच गया ओके गाइस बाय बाय वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करना लाइक शेयर भी कर देना गाइस लव यू बाय बाय Yeah.